अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब ठीक होंगे। सेंगनियाँ यार लेके आया हूँ। मैंने कहा ज़रा आपको भी बता दूँ कि सेंगनियाँ लेके आया हूँ, बहुत मज़ेदार हैं। No, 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 बाहर गए हुए थे। no. वाह, ऐसे खाते हैं ये जो इस तरह की है ना, बड़े तरीके के साथ हैं। ऐसे सेंगनियाँ खाते हैं, ये देखें। बहुत मज़ा आ रहा है। वाह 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 वाह। ये देखें, अब आप इसको जो है ना वो सारा भी खा सकते हैं। वाह, मज़ा आ गया। अभी और भी ये देखें पड़ी हुई है मेरे पास, तो वो फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता खा लेता हूँ खुद ही। तो आप भी ले